ये वीडियो देख के ना कसम से मुझे शादियों की याद आ गई। एक बात और याद आ गई कि जो ठरकी लौंडे होते हैं ना, उनकी अगर तुम्हें असली ठरकपन देखनी हो ना तो तुम शादियों में जाना, ठीक है? फिर देखना जैसे इस ठरकी की देखो जो ये लड़की की वीडियो बना रहा है। नहीं, अब तुम ये देखो कि सारे लोग बहू और दूल्हे की वीडियो बना रहे हैं और तुम इस ठरकी को देखो, ये उस लड़की पे फोकस किया हुआ है। वाह वाह रे ठरकी वाह। और ये लौंडे वो लौंडे होते हैं जो कभी बाज नहीं आते हैं। एक्चुअली में ये प्रैक्टिकली बहुत मजबूत हो चुके होते हैं। एक्चुअली में इन्होंने इतना सैंडल और बेइज्जती खाई होती है ना कि इनकी खोपड़ी और खोपड़ी के अंदर का दिमाग दोनों मजबूत हो चुके होते हैं। यहाँ तक कि ये अपनी खुद की शादी तक में कोई कांड करने से नहीं कतराते हैं यार। देखा है, बंदे की शादी है और बंदे के अंदर आत्मविश्वास और निडरता देख रहे हो तुम। लेकिन यार कुछ भी हो, बीवी के सामने जो है ना अच्छे अच्छे पानी मांग जाते हैं, ये तो फिर भी कुछ नहीं है। और इसी कांड के बारे में बीवी को जब पता चला था ना कि शादी के टाइम पे इन्होंने जो इस तरह का कांड किया था, तो पता है बीवी ने क्या किया? जब तुझे पता था तेरा शादी है, तुझे घोड़ा पे बिठाया है तो गधा का हरकत करने का देखा तो भैया जरा संभल के जाना शादी में, मैं बता रहा हूँ। खैर यार, जब बात शादी की चल रही है तो मैंने कुछ शादियाँ ऐसी भी देखी हैं कि जिसमें कुछ लोग इतने ज्यादा ठगे होते हैं ना कि उनकी बीवी अगर जरूरत से ज्यादा सुंदर मिल जाए ना तो ये बात उनको हजम नहीं होती है। देख रहे हो लौंडे को सब्र नहीं आ रहा है। अरे भाई तेरी बीबी है, घर जाके देख लेना। ये देखने के बाद साला कभी कभी तो मैं ये सोचने में मजबूर हो जाता हूँ कि इनको दूल्हा बना किसने दिया बे? गलती से तो नहीं आ गए? नहीं दूल्हा ऐसी हरकत कब से करने लगा बे? तेरी आज तो पूरी फॉर्म में। है तो अभी आपने देखा कि बारात निकल चुकी है और लौंडा पूरी फॉर्म में भी है। मगर यार मैंने ये भी देखा है कि किस्मत को जो है ना कोई कहीं नहीं ले जा सकता। कोई कितना भी ठरकी लौंडा हो, ऊपर वाला उसकी एक ना एक दिन ठरकपन दूर कर ही देता है। भाई साहब ऐसी जगह रख के फाड़ता है ना, खुद ही देख लो। कोई बात नहीं, अब आता है बारात चलने का टाइम। और भाई साहब ये वो टाइम होता है ना कि जिस टाइम पे लोग अपने अंदर की भड़ास निकालने के लिए मैदान में उतर जाते हैं और अंदर धुंध डांस करते हैं। भाई साहब बीवी से वो मार खाए हुए होते हैं ना कि ये सोचते हैं आज का ही दिन मिला, कूट लो किसी को भी। यकीन नहीं हो रहा है तो गुस्सा देख लो भाई साहब का। देख रहे हो भाई साहब आज कसम खाए हुए हैं कि मार डालूंगा अगर कोई मेरे बराबर में आ गया। परेशान हो गया हूँ बीवी की मार खाते खाते, आज बदला ले लूंगा। और ये नहीं, कुछ लोग तो इतने ज्यादा ठरकी होते हैं ना कि सालों से उनके अंदर ठरकपन चल रही होती है। उन्हें पता होता है कि भतीजे की शादी है और भाभी जरूर नाचेंगी, इसी बहाने भाभी से मुलाकात हो जाएगी। और ये इतने टैलेंटेड होते हैं ना कि गाना नॉर्मल नहीं बजवाते हैं हमारी तुम्हारी तरह, ये नागिन डांस पे नचवाते हैं भाभी को और साथ में भी नाचते हैं ताकि भाभी खुल के नाचे। बिल्कुल साले ठरकी कहीं के। इसी दौरान हर वो लौंडा जिसके अंदर ठरकपन होती है दिखाने से चूकता नहीं है। वो कैसे पता है? मैं बता रहा हूँ आपको। मतलब बंदा डांस करते करते ये भांप लेता है कि लड़कियां सबसे ज्यादा किधर खड़ी हैं और जिस पर उसको क्रेज है वो किधर खड़ी है। भाई साहब डांस करते करते आपको पता नहीं चलेगा और वो उस लड़की की तरफ जाके गिर जाएगा। वाह रे ठरकी वाह। और ठरकपन सिर्फ लौंडों में ही नहीं होती, मतलब इस टाइम पे लड़कियों के अंदर का भी कीड़ा जाग जाता है। उन्हें भी बहाना मिल जाता है छज्जे पे खड़े होकर लड़कों पे एक बार फिर से बिजली गिराने का। और भाई साहब तो इस टिकटॉक और सोशल मीडिया के प्रकोप के चलते हमारे देश की लड़कियां डांस की इतनी शौकीन हो गई हैं कि म्यूजिक की आवाज सुनी नहीं उनके पैर खुद बहुत चलने लगते हैं।